तो गाइस सबसे पहले इंस्टाग्राम की वीडियो देखो, उसके बाद फनी कमेंट पढ़ेंगे। नेक्स्ट को तो चलिए शुरू करते हैं। हिजड़ों की सेना। कोरोना से पहले यही बीमारी चली थी। स्क्रॉल करते करते 2019 में चली गई। ये पीछे वाला तो डीजे का बेस है। टिकटॉक छपरी 4। शायद मेरे मोहल्ले से कुत्तों की आवाज आ रही है। ईयरफोन हटा के चेक करता हूँ।